रत्नागिरी के सुप्रसिद्ध आयुर्वेद स्पेशलिस्ट डॉक्टर बाबा साहेब रेणुशे सर है। उनसे हम लोग सितोप्लादी चूर्ण के फायदे और नुकसान के बारे में जानकारी लेंगे। सितोप्लादी चूर्ण के फायदे और नुकसान। सीतोपलादी चूर्ण का सेवन स्वास्थ्य के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है। सीतोपलादी चूर्ण एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसका सेवन सर्दी, खांसी, बुखार जैसी कई बीमारियों में लाभदायक साबित होता है, क्योंकि सीतोपलादी चूर्ण में एंटी बैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। इसका सेवन छोटे बच्चों से लेकर बड़े तक सभी कर सकते हैं। सीतोपलादी चूर्ण बाजार में तो मिलता ही है, लेकिन अगर आप चाहे तो इस चूर्ण को घर में भी तैयार कर सकते हैं। जी हाँ, सीतोपलादी चूर्ण मिश्री मतलब खड़ी शक्कर, वंशलोचन, पिप्पली, दालचीनी और इलायची को मिलाकर बनाया जाता है। इन सभी चीजों के पाउडर को मिलाकर सीतोपलादी चूर्ण आसानी से बनाया जा सकता है। लेकिन सीतोपलादी चूर्ण का सेवन अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए, क्योंकि अधिक सेवन से स्वास्थ्य को फायदे से ज्यादा नुकसान पहुंच सकता है। तो आइए जानते हैं कि सीतोपलादी चूर्ण खाने के क्या-क्या फायदे हैं और नुकसान क्या कौन से हैं, वो सब जान लेते हैं। सितोप्लादी चूर्ण के फायदे। पहला है, सीतोपलादी चूर्ण का सेवन अस्थमा के मरीजों के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि इसका सेवन सूजन और बलगम जैसी समस्याओं को कम करने में मदद करता है। दूसरा है, सर्दी, खांसी, कफ और कोल्ड की शिकायत होने पर सीतोपलादी चूर्ण का सेवन काफी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि सीतोपलादी चूर्ण में एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं जो सर्दी, खांसी जैसी वायरल इन्फेक्शन को कम करने में मदद करते हैं। तीसरा फायदा है, गले में खराश की शिकायत होने पर भी सीतोपलादी चूर्ण का सेवन लाभदायक साबित होता है, क्योंकि सीतोपलादी चूर्ण में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो गले की खराश और सूजन जैसी समस्याओं को कम करने में मददगार साबित होते हैं। चौथा फायदा है, सीतोपलादी चूर्ण का सेवन पेट के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि सीतोपलादी चूर्ण का सेवन करने से पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव सिस्टम सही रहता है। साथ ही कब्ज और एसिडिटी जैसी समस्याओं से छुटकारा मिलता है। उसका पांचवा फायदा है, माइग्रेन की शिकायत होने पर सीतोपलादी चूर्ण का सेवन काफी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि सीतोपलादी चूर्ण में एंटी इंफ्लेमेटरी तत्व पाए जाते हैं जो सिरदर्द को कम करने में मददगार साबित होते हैं। फायदा है 6 नंबर का, सीतोपलादी चूर्ण एनीमिया की बीमारी होने पर भी लाभदायक साबित होता है, क्योंकि सीतोपलादी चूर्ण का सेवन करने से शरीर में हीमोग्लोबिन का स्तर बढ़ जाता है। सातवां फायदा है उसका, साइनस की बीमारी में भी सीतोपलादी चूर्ण का सेवन काफी फायदेमंद माना जाता है। इसलिए जिन लोगों को साइनस की शिकायत हो, उनको सीतोपलादी चूर्ण का सेवन जरूर करना चाहिए। आठवां फायदा है उसका, जो लोग अक्सर बीमार पड़ते हैं, उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता मतलब इम्यूनिटी क्षमता कमजोर होने लगती है। लेकिन अगर आप सीतोपलादी चूर्ण का सेवन करते हैं तो इससे रोग प्रतिरोधक क्षमता इम्यूनिटी मजबूत होती है, बढ़ती है, जिससे आप बार बार किसी भी बीमारी की चपेट में आने से बच सकते हैं। सितोप्लादी चूर्ण के नुकसान। पहला है, गर्भवती महिलाओं को सीतोपलादी चूर्ण का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके सेवन से उनके स्वास्थ्य पर बुरा बुरा प्रभाव पड़ सकता है। दूसरा है, डायबिटीज के मरीजों को सीतोपलादी चूर्ण का सेवन अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके सेवन से शुगर लेवल बढ़ सकता है। और तीसरा है, सीतोपलादी चूर्ण का अधिक मात्रा में सेवन करने से गैस, एसिडिटी की शिकायत हो सकती है। सितोप्लादी चूर्ण का इस्तेमाल करने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर से सलाह मशविरा जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।